ओ भाई, यहाँ तो 3 कुत्ते खड़े हैं, एक को भी खा लूंगा तो मेरा नाश्ता हो जाएगा। भैया आज मौसम बड़ा सुहाना लग रहा है। हाँ बिट्टू हवा खा ले, काफी सुहा। अरे शेरा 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 शेरा, भाग बिट्टू भाग भाग भाग। अबे बिट्टू छुड़ा के भाग। कैसे भागू? ये तो शेर है, कैसे भागू? अबे शेर है, ताकत है उसके पास, दिमाग नहीं है। बिट्टू चूतिया बना उसको। ये शेर वो देख, कौन से हाथी आ रहा है। अरे हाथी आ रहा है, तेरे को ज्यादा मांस मिलेगा, छोड़ मेरे को छोड़।